हेलो क्लास। सो द बेस्ट बर्थडे टुडे वी ऑल्सो कम्प्लीटेड द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस चैप्टर। टुडे वी विल डू ऑल एक्सरसाइजेस ऑफ दिस चैप्टर। ओके, सो बिफोर कम्प्लीट द वेब चैट गिवन बिलो विद एप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन। सो दिस इज अ चार्ट एंड यू हैव टू फिल दिस correct information। okay, so Harry Potter's friends and well wishers, so you have to fill here who are the Harry Potter's friends and well wishers। so first name was Ron and second one is Hedwig, third one is Hagrid and fourth one is Hermione। ठीक है, ये फोर फ्रेंड्स थे ना उसके, वेल विशर्स और फोर फ्रेंड्स थे उसके। सो नाउ विल डू नेक्स्ट वन बी फाइव एज वेल। सो अनजंबल द वर्ड गिवन इन कॉलम टू एंड मैच देम द क्लूज इन कॉलम फर्स्ट। वन हैज़ बीन डन फॉर यू। सो व्हाट यू हैव टू डू हियर, यू हैव कॉलम वन एंड कॉलम टू एज वेल। Okay, and in column 2 you have unjumbled words, you have to write it, you have to jumble it, okay, and make a meaningful word, and you have to write here, and after that you have to match with the following, with column 1 to column 2. Okay, so Harry Potter, who was the Harry Potter? Harry Potter was wizard. Wizard means, I also explained in chapter's story, that was magician. Okay, so Harry Potter ka kya hoga? Harry Potter ka aap mix karenge wizard mein. Brightest girl in Harry's class. Harry ke class mein sabse brightest girl kaun si thi? Hermione. Kaun thi? Hermione. The only living relatives of Harry, so Harry के जो relatives थे वो कहाँ पर रहते थे? Dursleys में। okay, Dursleys में। and fourth one is the other name of the non magician people। एक जो other name था जो non magician people था वो कौन था? Muggles। and the last one name of the रॉन्स पेट आउल, जो रॉन था उसके पेट आउल का नेम क्या था? यस, एरोल। एरोल। सो एक्चुअली दिस इज़ अ वेरी मग्ड अप, ओके, एंड इट्स वेरी मिक्सिंग टू ईच एंड अदर। सो दैट्स वाई आई रिटन हेयर नंबरिंग एंड आई ऑल्सो डन द नंबरिंग विद द सेकेंड कॉलम, सो दैट यू कैन ईजिली रिकग्नाइज दैट विच कॉलम, column A and column 2, where you have to match from column A with the column 2, okay, column B. Now fill in appropriate information from text. So you can see here, oh wow, so many gifts are there, right? And you have to fill the correct information in the blank columns. So gift received by Harry, Harry ne kis kis ka gift received kiya tha? So first one, first gift from first gift kaun sa tha? Sneakoscope, okay, and second gift was broomstick servicing kit, and third gift was the monster book of monster, and sent from दो gift थे जो कहीं से भेजे गए थे, means his friends was outside and then after he sent to the gift, okay, so that was Isipit and second one is France, okay, you can see here रॉन कहाँ पर था? इजिप्ट में था, एंड हरमियोने कहाँ पर थी? फ्रांस में थी, हॉलीडे सेलिब्रेट कर रही थी, तो इन दोनों ने वहाँ से गिफ्ट भेजा था। और सेंट बाय किसके द्वारा भेजे गए थे? एरोल, हेडविक और बिग गोल्डन आउल। कौन लेकर आया था इनको? एक एरोल आउल था, दूसरा हेडविक एंड बिग गोल्डन आउल। ओके, नाउ विल डू
नेक्स्ट वन बी सेवन लाइफ स्किल्स. वी कैन स्ट्रेंथन आवर फ्रेंडशिप्स बाय नॉट टेकिंग आवर फ्रेंड्स फॉर ग्रांटेड. स्मॉल गेस्टर्स टू शो gratitude to our friends like a word of thanks help us to make our friendship stronger. So यहाँ पर ये क्या कहना चाहते हैं, यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि अगर आपके फ्रेंड्स आपकी स्ट्रेंथ हैं, राइट, आपकी पावर है, सो आपको उन्हें फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए, है ना. चलो ठीक है, गिफ्ट दे दिया, इट्स ओके, कोई नहीं, है ना. स्मॉल गेस्चर मीन्स आपको कुछ तो ग्रैटिट्यूड उनके लिए शो करना चाहिए, इफ़ अगर वो आपको समझ भी रहे हैं तो, है ना, या वो आपके लिए छोटा छोटा सेलिब्रेशन करते हैं, छोटे छोटे गिफ्ट्स भेजते हैं, देन यू ऑल्सो हैव टू शोन योर स्मॉल गेस्चर एंड शोन योर ग्रैटिट्यूड टू योर फ्रेंड्स. यू जस्ट कैन से अ स्मॉल वर्ड थैंक्स, है ना. आपको इस तरह से अपनी फ्रेंडशिप को स्ट्रॉन्ग भी बनाना चाहिए. Imagine you are Harry Potter. When you get up in the morning, you decided to send thank you notes to your friends. Complete the notes that Hedwig can deliver to Harry, Harry's friends who sent him gifts. So, यहाँ पर कहना चाहते हैं कि suppose आप imagine करिए you are Harry Potter, कि आप Harry Potter हैं और आप morning में सुबह सुबह उठे हैं, then you decided that I will send the thank you note to my friends. मतलब आप अपने friends को thank you note भेजना चाहते हैं और उनको gratitude show करना चाहते हैं, ठीक है. Then आप क्या करेंगे? So let's start. Dear Ron, hello. Thanks a lot for the lovely present. It is the first birthday which I celebrated in my life. You sent me the best gift. It will help me in catching the liars. So, जो हैरी पॉटर है वो रॉन को क्या लिखते हैं. वैसे तो ये एक सेंटेंस दिया गया, इसके बाद से आपको कंप्लीट करना है. एंड आई एक्सप्रेस्ड माय फीलिंग्स एंड आई हेल्प्ड यू दैट हाउ यू हैव टू राइट योर, ओके, बट प्लीज़ डोंट डू कॉपी इट बिकॉज इट विल नॉट हेल्पफुल फॉर यू इफ़ यू विल कॉपी इट, ओके. जस्ट थिंक अबाउट इट व्हाट यू हैव टू राइट डाउन हियर, वॉट यू शुड राइट डाउन हियर, ओके. आपको यहाँ पर क्या लिखना चाहिए, है ना. आप हो सकते हैं आप मेरे से बहुत अच्छा लिख सकें, है ना. सो जस्ट थिंक अबाउट इट, ओके. नाउ सेकेंड, डियर हरमियोन, वाओ, व्हाट अ प्रेजेंट. आई कुड नेवर हैव थॉट अबाउट इट. यू सेंड मी अ ब्यूटिफुल किट which will help me in getting excellence in my magic skills. With the help of this kit, I can win the Quidditch match of your school. So यहाँ पर क्या बोला है, यहाँ पर Harry Potter ने किसको लिखा है, Hermione को एक thank you note लिखा है. और क्या बोला है, उसने thank you बोला है उसको कि उसने उसको बहुत ही प्यारी सी beautiful kit दी है जो उसको help करेगी किस में, उसके magical skills को improve करने में. और एक Quidditch match होता है उसके school में, उसको भी win करने में वो उसकी help करेगी, okay. So just see how I write here, then you can think about it. You should write as per your thoughts, okay, as your point of view. Now you can see here, third note is for dearest Hagrid. अब ये इन्होंने Hagrid के लिए लिखा है. क्या लिखते हैं, how are you, thank you for the present. I am feeling very happy to get this beautiful gift. Your gift will help me in increasing my knowledge. Come soon to meet me. तो Hagrid को क्या नोट लिखा है, उसने बोला है कि आपने जो मेरे को ब्यूटीफुल गिफ्ट दिया उसके लिए
मैं बहुत खुश हूँ और आपका जो गिफ्ट है वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि वो मेरी नॉलेज को इनक्रीज़ करने में हेल्प करेगा। आप जल्दी आएँ और मेरे से मिलें। आई एम ऑल्सो वेटिंग फॉर यू। सो दीज थिंग्स आई रिटन हियर ओनली फॉर योर हेल्प, बट यू शुड राइट एज पर यू शुड राइट योर थॉट्स। ओके, सो नेक्स्ट B8, work with your friend and find words from the text that mean the same as the following. Some clues are given to help you. So you can see here four sentences. There are four sentences, okay, and you have to write the meaning of that. Okay, what is the same meaning of that? You can say synonym for that. Okay, so the magician ko aap aur kya bolte hain, what will be the synonym of magician? So yes, wizard. Okay, next one, the use of magic power. So jo magic power hoti hai aap unko kya bolte hain? Witchcraft. So witchcraft is the synonym of magic power. So to shake with fear, cold or weakness. अगर आपको है ना, जैसे कि आप जब बीमार होते हैं, आपको फीवर होता है, कोल्ड होता है, तो कभी कभी बॉडी बिल्कुल शेक करने लगती है ना, हिलने लगती है, तो आप उसके लिए सिनोनियम वर्ड कौन से यूज़ करेंगे? ट्रिम्बल। क्या यूज़ करेंगे? ट्रिम्बल। ओके, अ लार्ज स्टोन स्ट्रक्चर विद अ फ्लैट स्क्वायर बेस, a triangular shop sloping sides which meet to from a point at the top. So aap usko kya bolenge? Pyramid. Okay, kya bolenge aap? Pyramid. Understood? Now we'll do last one. So you can see here B9, paper used to wrap gift can be red, golden, blue एंड सो ऑन। मतलब आप जो गिफ्ट्स को रैप करते हैं वो पेपर कुछ भी हो सकता है, किसी भी कलर का हो सकता है, लाइक गोल्डन, ब्लू, रेड, है ना। कलर्स कैन बी यूज्ड इन अदर वेज टू। और कलर्स क्या होता है, इनको आप किसी अदर वे में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि कलर्स के बहुत सारे मीन होते हैं। सो सेवरल एक्सप्रेशंस इन इंग्लिश मेक यूज ऑफ कलर्स। सो यू हैव ऑल्सो several meaning of the several expression of the colors, you will read about it. Okay, so match the expression given in column A with its appropriate meaning in column B. So you can see here in column A there are too many colors, okay, and in column B you have to match the meaning, what color expresses their several expression or several meaning. Okay, so column A, in the pink, जो pink color होता है वो क्या दर्शाता है? हाँ, so pink color क्या होता है, क्या दिखाता है? जो बहुत healthy वेल्दी होते हैं, बहुत जिनकी health बहुत ही अच्छी होती है, right? So in a good, in very good health, pink color क्या show करता है? In very good health, okay? White elephant आपका क्या show करता है? Something that costs a lot of money but serves no useful purpose. इसमें क्या है कि मतलब जैसे कि किसी भी चीज़ की कॉस्ट जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा महंगा होता है, बट जनरली किसी भी चीज़ का मतलब उसका जो पर्पज़ होता है वो बहुत ज़्यादा यूजफुल नहीं होता है, आप उसको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते। सो वाइट एलिफेंट इज मीन दैट, ओके, जो मतलब कॉस्टली तो बहुत हो बट यूजफुल ना हो, ओके। आउट ऑफ द ब्लू, so blue color, what is the several expression of blue color? So something completely unexpected, जो आपने सोचा भी ना हो और वो हो जाए, है ना। जैसे कि आपने कभी कभी if I want to give a example, so you can say, है ना, बारिश तो बहुत बार होती है, but क्या होता है कि हम जो रेनबो देखते हैं वो कभी कभी देखते हैं, है ना, और जब हम देखते हैं तो बहुत खुश हो जाते हैं। सो वो क्या होता है, वो हमारा अनएक्सपेक्टेड होता है ना, समथिंग कम्प्लीटली अनएक्सपेक्टेड। ओके,
सो रेड विद रीच, सो रेड कलर क्या, रेड कलर किसके लिए यूज होता है? वेरी एंग्री और डेंजर, राइट, रेड कलर। ग्रीन विद एनवी, सो ग्रीन कलर किसके लिए यूज होता है? ग्रीन, वेरी जेलस। कभी कभी क्या होता है, हम बहुत जेलस होते हैं, तो ग्रीन कलर शोन एज वेरी जेलस। इन ब्लैक एंड व्हाइट, और ब्लैक एंड व्हाइट किसके लिए यूज होता है? पुट इन द रिटन फॉर्म, जैसे कि हम बोलते हैं ना, हमें प्रूफ चाहिए, बट कैसे? रिटन में चाहिए, बिकॉज आई डोंट हैव ट्रस्ट ऑन यू। सो इन ब्लैक एंड व्हाइट मीन्स, अच्छा ब्लैक एंड व्हाइट क्यों बोला गया आपको पता है? पेपर जनरली आप देखते हैं ना, वाइट ही होता है, और जनरली जब हम उस पर लिखते हैं तो ब्लैक या ब्लू से ही लिखते हैं ना। सो दैट्स वाई रिटन हेयर इन ब्लैक एंड वाइट, दैट पुट द रिटन फॉर्म। ओके, सो दीज आर एक्सरसाइजेस एंड दीज आर कंप्लीटेड एज वेल, प्लीज कंप्लीट इट। ओके, एंड इफ यू लाइक दिस चैनल, सो प्लीज सब्सक्राइब इट, बिकॉज आई नो इट इज़ वेरी बेनिफिशियल फॉर यू। ओके क्लास, एंड या इफ यू हैव एनी डाउट, सो प्लीज कॉमेंट मी, आई विल डेफिनेटली क्लियर दैट। ओके, एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। बाय बाय क्लास।